Assalamu alaikum and good morning to everyone. It's early morning, सुबह के 6:45 बज रहे हैं and I love the view because यहाँ पे हल्की हल्की धूप है, ठंडी हवा है and amazing. Yes, my throat is extremely ख़राब, बहुत ज़्यादा गला ख़राब है. I had मेडिसिन्स बट अभी तक ठीक नहीं हुआ. साथ में मुझे फ्लू फीवर भी है बट यस क्या कर सकते हैं, अभी तबीयत ठीक नहीं है. तो ये नेक्स्ट डे है शब बारात से, नेक्स्ट डे 16th ऑफ शबान. तो अभी मैं सुबह यहाँ पर उठी हूँ और कुछ नाबिया के लिए बनाना था, तो फिर उसके बाद आपसे मिलते हैं. And this is literally beautiful and I think I feel so sad today because आज मुझे शायद अपने पेरेंट्स की बहुत ज़्यादा याद आ रही है. It's like a emotional kind of feeling. So yes, anyways, let's get started. अच्छा, यहाँ पे दूध बॉईल कर रही हूँ मैं, तो इसमें थोड़ी सी सौंफ और इलायची ऐड की है, which is good. और यहाँ मैं बस अपने लिए बना रही थी और अनाबिया के लिए 2 पराठे और 2 एग्स ऑमलेट बना रही थी. तो वैसे यार मैं तो इतना कभी कभी थक जाती हूँ डेली सुबह उठो और क्या खाना है आज, क्या बनाना है, डिनर में क्या, लंच में क्या. तो कभी कभी बहुत ही इरिटेट हो जाता है बंदा, क्या ही बस बंदा रोज़ खाओ बनाओ पकाओ सेम सेम. तो एनीवेज बस यहाँ पे ऑमलेट और 2 बस ऐसे नॉर्मल से पराठे मैंने बना लिए बिकॉज़ मेरा दिल बिल्कुल भी नहीं कर रहा था बनाने का, खाने का दिल कर रहा था. और ब्रेकफ़ास्ट मुझे ज़्यादातर अगर मैं पराठा खाऊं तो पराठे के साथ मुझे ऑमलेट ही पसंद है और ये मेरा फेवरेट है, तो मैं यही खाती हूँ. बस मैंने यहाँ नाश्ता बनाया और बना के अभी तबीयत भी कुछ आई वाज फीलिंग बेटर और बस ये उसका कुछ क्लिप है. अच्छा, उसके बाद मैं आपके साथ जो फुटेज आगे शेयर करने वाली हूँ वो कुछ डेज़ पहले की है. व्हेन आई वाज इन रोहिंग्या खान और मैं सुबह के टाइम अर्ली मॉर्निंग गई थी बाहर, तो आई वाज गोइंग. तो ये है एक आउटसाइड व्यू ऑफ रेलवे स्टेशन ऑफ रोहिंग्या खान विच इज़ क्वाइट एस्थेटिक और प्यारा है. तो बस ये उसका व्यू है. अच्छा, मैं जा रही थी तो फिर मुझे अचानक जहाँ से एक जगह से हम क्रॉस कर रहे थे वहाँ पे एक मज़ार है, दरबार कह सकते हैं उसको आप, वो मैंने देखा. वैसे आई डू नॉट प्रमोट दरबार पे जाना और सब कुछ, बट वहाँ पे इतनी कोई अच्छी वाइब्स थी, लाइक चिपिंग ऑफ बर्ड्स एंड ट्रीज़ और ठंडी हवा, पीसफुल सा. तो आई थॉट कि मैं यहाँ पे जाऊँ, बस मुझे वो चीज़ बहुत अट्रैक्ट कर रही थी, तो मैं वहाँ पे गई और ये है वो दरबार. तो लोग होते हैं कि वो बस कुछ लोगों ने गलत मिथ्स बनाए हुए हैं कि आप दरबारों पर जाएं और पीरों से मांगें, विच इज़ टोटली रॉन्ग. हमारे इस्लाम में इस तरह का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है. ऑल्सो आई डोंट प्रमोट दीज थिंग्स. हमें सिर्फ अल्लाह ताला से मांगना चाहिए और क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात ही आपको नवाजती है, बस यकीन के साथ हमें मांगना चाहिए. मैंने रोज़ा नहीं रखा था 15 शबान का बिकॉज़ मेरी तबीयत ख़राब थी. अच्छा, मुझे बहुत सारी क्यूरीज़ आ रही थी अबाउट ये कि वाई आई एम नॉट पोस्टिंग, या मतलब मैं कुछ भी इस तरह का रिलेटेड टू माय पेरेंट्स बात नहीं करती, व्लॉग वगैरह कुछ भी नहीं करती. तो व्हाट इज़ द रीज़न, मैं उनसे नाराज़ हूँ, सेपरेटली क्या मसला. तो यार क्या ही कोई इंसान किसी जो है वो अपने पेरेंट्स से नाराज़ रह सकता है. अनफॉर्चुनेटली आई लॉस्ट माई पेरेंट्स 5 years बैक और उनकी डेथ हो चुकी है. पहले बाबा की हुई थी एंड 1.5 month से के गैप से फिर मामा की जो है वो डेथ हो गई थी. सो इट वाज़ अ वेरी हार्ड एंड इमोशनल टॉपिक टू टॉक अबाउट, तो इस वजह से मैंने शेयर नहीं किया. एंड आई स्टार्टेड ब्लॉगिंग आफ्टर माई पेरेंट्स की डेथ के, तो दैट्स वाई मैंने कभी कुछ शेयर नहीं किया. आई पुट ऑन सम स्टोरीज़ उनकी मगफिरत के लिए व्हेनेवर आई मिस देम, दैट्स इट. तो दिस इज़ द आंसर. और आई थिंक मुझे लगता है कि जब हमारे पास कोई चीज़ होती है हम उसको वो वैल्यू नहीं देते
जबकि जो हमारे पास नहीं होती हम तब देते हैं। अभी मुझे छोटी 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 चीज़ें आई मिस्ड अ लॉट अबाउट माई पेरेंट्स, बहुत बहुत याद आती है एंड इट मेक मी डिप्रेस ऑल्सो। तो आपको जो भी लोग हैं, अल्लाह ताला सबके वालिदैन को, पेरेंट्स को सलामत रखें और सबको चाहिए कि अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें, ज़्यादा से ज़्यादा उनके साथ टाइम स्पेंड करें, बिकॉज़ दुनिया की सबसे हसीन चीज़ है, सबसे हसीन रिलेशनशिप आपका जो है वो पेरेंट्स हैं एंड देयर इज़ नो रिप्लेसमेंट। पेरेंट्स का जो प्यार होता है कोई भी उसको रिप्लेस नहीं कर सकता। अभी मेरे पास नहीं है तो आई नो कि क्या होता है कैसे फ़ील होता है। तो अल्लाह ताला सबको, सबके पेरेंट्स को सलामत रखें। तो बस दिस इज़ इट। यहाँ पे बहुत पीस था, इसलिए मुझे लगा कि मुझे यहाँ आना चाहिए, देखना चाहिए। मैं यहाँ पर आई, बस मैंने दुआ की एंड सो बस टेक केयर ऑफ़ योरसेल्व्स एंड स्टे कनेक्टेड विद मी।